आज के वीडियो में हम कार्डियक मर्मर टेस्ट के बारे में जानेंगे। दिल की धड़कन के दौरान आने वाली एक असामान्य आवाज को कार्डियक मर्मर कहते हैं। आइए देखें कि एफएक्स प्लेटफॉर्म पर आयुसिंक डिजिटल स्टेथोस्कोप की मदद से ये टेस्ट कैसे किया जाता है। एफएक्स ऐप खोलें और संबंधित पेशेंट विजिट की पेशेंट विजिट डिटेल्स तक जाएं। प्लेटफॉर्म के उपयोग एवं नेविगेशन से संबंधित विस्तृत निर्देश प्लेटफॉर्म ट्रेनिंग वीडियो में उपलब्ध हैं। स्क्रीन को नीचे स्क्रॉल करें और कार्डियक मर्मर टेस्ट विकल्प पर जाएं। अब टैबलेट पर स्कैन बटन पर टैप करें। यदि अनुमति के लिए कहा जाए तो उसे अलाउ करें। ये केवल एक बार की प्रक्रिया है। टेस्ट शुरू करने से पहले सुनिश्चित करें कि आयोसिंक डिवाइस ब्लूटूथ के माध्यम से एफएक्स प्लेटफॉर्म से कनेक्टेड हो। सबसे पहले आयोसिंक डिवाइस को चालू करें। स्क्रीन को ऊपर से नीचे की ओर स्वाइप करें। इसके बाद आपको सेटिंग्स पैनल दिखाई देगा। यदि ब्लूटूथ बंद है तो ब्लूटूथ विकल्प पर टैप करके उसे ऑन करें। आपको आयोसिंक डिवाइस की एंट्री दिखाई देगी। कनेक्ट पर क्लिक करें। सफलतापूर्वक कनेक्ट होने के बाद आपको आयोसिंक स्टेथोस्कोप की स्क्रीन दिखाई देगी। आइए टेस्ट से पहले की आवश्यक निर्देशों को समझ लेते हैं। पेशेंट शांत और आराम की स्थिति में होना चाहिए। आसपास का वातावरण शांत होना चाहिए। टेस्ट शुरू करने से पहले पेशेंट को प्रक्रिया के बारे में समझाएं। इससे रिकॉर्डिंग सही और स्पष्ट आती है। हार्ट साउंड्स को सही तरीके से सुनने के लिए चेस्ट पर 4 स्टैंडर्ड लिसनिंग पोजीशंस होते हैं। आइए इन्हें एक डायग्राम की मदद से समझते हैं। डायग्राम में दिखाए गए हाइलाइटेड पॉइंट्स ही स्टैंडर्ड लिसनिंग पोजीशंस हैं। इनके नाम हैं एओर्टिक एरिया, पल्मोनिक एरिया, ट्राइकस्पिड एरिया और माइट्रल एरिया। एओर्टिक एरिया ये चेस्ट के राइट साइड में स्थित होता है। पल्मोनिक एरिया ये चेस्ट के लेफ्ट साइड में स्थित होता है। ट्राइकस्पिड एरिया ये स्टर्नम यानी छाती के बीच में स्थित हड्डी के लोअर लेफ्ट साइड में स्थित होता है। मिट्रल एरिया ये लेफ्ट चेस्ट में लगभग 5वां इंटरकॉस्टल स्पेस के पास स्थित होता है। अब आयोसिंक स्टेथोस्कोप को समझते हैं। इस स्टेथोस्कोप के 2 हिस्से हैं। बड़ा हिस्सा डायफ्राम और छोटा हिस्सा बेल कहलाता है। इस डिवाइस में बड़ों की जांच के लिए डायफ्राम और बच्चों की जांच के लिए बेल का उपयोग करें। अब जिस साइड का उपयोग करना है उसे चेस्ट पीस को घुमाकर नीचे दिए गए छोटे निशान के सामने सेट करें। अब स्टेथोस्कोप पहने। ध्यान रखें कि ईयर पीस आगे की ओर यानी आपकी नाक की दिशा में हो। इसके बाद आयोसिंक डिवाइस को ऑन करें। अब चुनी हुई साइड पर हल्के से टैप करें। ईयर पीस में टैप की आवाज सुनाई देगी। इसके बाद आप जांच शुरू कर सकते हैं। हार्ट साउंड्स की सही जांच के लिए रिकॉर्डिंग इन सभी 4 पोजीशन से ली जानी चाहिए। अब हार्ट बीट्स को हर पोजीशन पर चेक करना शुरू करते हैं। सबसे पहले आयोसिंक डिवाइस को एओर्टिक पोजीशन पर रखें और स्टार्ट रिकॉर्डिंग पर क्लिक करें। टेस्ट के दौरान पेशेंट को सामान्य रूप से सांस लेने के लिए कहें। आप स्क्रीन पर रिकॉर्डिंग का स्टेटस देख सकते हैं। पहली पोजीशन पर सक्सेसफुल रिकॉर्डिंग के बाद प्लेटफॉर्म आपसे दूसरी पोजीशन से रिकॉर्डिंग लेने के लिए कहेगा। स्टेथोस्कोप को सही तरीके से पल्मोनिक पोजीशन पर रखें। स्टार्ट रिकॉर्डिंग पर क्लिक करें। दूसरी पोजीशन पर सक्सेसफुल रिकॉर्डिंग के बाद प्लेटफॉर्म आपसे तीसरी पोजीशन से रिकॉर्डिंग लेने के लिए कहेगा। स्टेथोस्कोप को सही तरीके से ट्राइकोस्पिड पोजीशन पर रखें और स्टार्ट रिकॉर्डिंग पर क्लिक करें। तीसरी पोजीशन पर सक्सेसफुल रिकॉर्डिंग के बाद
प्लेटफॉर्म आपसे चौथी और अंतिम पोजीशन से रिकॉर्डिंग लेने के लिए कहेगा। स्टेथोस्कोप को सही तरीके से माइट्रल पोजीशन पर रखें और स्टार्ट रिकॉर्डिंग पर क्लिक करें। चारों पोजीशन पर सफलतापूर्वक रिकॉर्डिंग पूरी होने के बाद रिपोर्ट जनरेट होती है। जब तक रिपोर्ट जनरेट हो रही है, तब तक आप अन्य टेस्ट कर सकते हैं। रिपोर्ट उपलब्ध होने के बाद व्यू रिपोर्ट पर क्लिक करके उसे देख सकते हैं। धन्यवाद।